देखने में छोटी गाड़ी लगती है लेकिन है बहुत बड़ी है ये। जो गाड़ी मैं आपको दिखा रहा हूँ वो देखो भाई, एक दिन आएगा सोनिया, गड्डियाँ ही गड्डियाँ होनी है, गड्डियाँ गड्डियाँ। बैग मुझे नज़र नहीं आ रहा, कूलिंग बंद करके आता हूँ, ये ना हो मेरी कुल्फ़ी जम जाए। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये चूज़ा बाकी कहाँ से आया है। इतना ही चूज़ा पीछे बचा है और बाकी सारा चूज़ा जितना भी था वो सारा जा चुका है। हमारी खुराक यहाँ से ख़त्म कर दी गई है, वो हमने बाहर निकाल दी है सारी जितनी भी थी। अब इसमें ना पानी आएगा ना जाएगा। फिलहाल ये 2-3 बटन जो रह गए ऑन कर देता हूँ। मशीनें और निप्पल हमने सारे उठा दिए ऊपर, चारों के 4 संदूक खोल दिया। अब इसका कोई काम नहीं है हमारे साथ। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू हसनैन भाई फकिया व्लॉग न्यू ब्रांड अदर वीडियो में। फकिया डे ओनली 31 होने जा रहा है आज, यानी कि चूज़ा गए को हमारे 30 दिन हो चुके हैं और आज 31वां दिन है। इसमें मैं आपको ये बताऊंगा अपने हो गया, अपने को सिर्फ पानी निकालना कि जब हमारा चूज़ा चला जाता है कि पीछे से हम क्या सफाइयाँ करते हैं और कौन सी सफाइयाँ बाकी रह चुकी हैं। आज का मेरा टॉपिक इसी हवाले से होगा। जब हमारा चूज़ा यहाँ से चला जाता है तो पीछे से हमें क्या सफाइयाँ करनी पड़ती हैं, इस बारे में पूरी नॉलेज दूंगा आपको, ताकि आप लोगों को भी पता चल जाए, ताकि मेरा जो दोस्त सऊदी अरेबिया में आए और फकिया पोल्ट्री फार्म या कोई भी कंपनी में काम करे और मजरे का काम क्या होता है उस बारे में पता चल सके। अच्छा, हमको सिखा रही है। याद रखो 4 दिन वो वाले बहुत ज़्यादा मुश्किल है, जिसमें वो पार्टी आती है जो चूज़ा लेकर जाती है। अरे कहना क्या चाहते हो? उन 4 दिनों में थोड़ी सी परेशानी होती है, उसके बाद बाकी काम उसी रूटीन पर हो जाता है जिस रूटीन पर पहले था। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं बगैर टाइम किए। लेट्स गेट स्टार्टेड। आज अपनी खुराक से स्टार्ट करता हूँ, जहाँ पर हमारी खुराक होती थी। हमारी खुराक यहाँ से ख़त्म कर दी गई है और अब खुराक तब तक नहीं आएगी जब तक चूज़ा ना आ जाए। पानी वाली टैंकी भी हमने बंद कर दी है, अब इसमें ना पानी आएगा ना जाएगा, और फिल्टर भी हमने बंद कर दिया है क्योंकि इसकी अब हमें ज़रूरत नहीं है। जाहिर बात है, जब चूज़ा चला गया तब 7 दिन का काम भी ख़त्म है। अब मैं पॉइंट पर आता हूँ और आपको बताता हूँ, जिन प्लेटों में चूज़ा खुराक खाता था वो हमने बाहर निकाल दी है सारी जितनी भी थी। अब ये प्लेटें तब तक अंदर नहीं जाएंगी जब तक चूज़ा ना आ जाए। पहले इनकी सफाई होगी, उसके बाद ही अंदर लगाई जाएंगी। अब इन बटनों से भी मेरा कोई काम नहीं है। अरे यार, मक्खियाँ बहुत हो गई हैं इधर। असल में मक्खियाँ इसलिए हो गई हैं क्योंकि अब गर्दो गुबार छा गया ना, चूज़ा चला गया तो पंखे वगैरह बंद हैं, जिसकी वजह से मक्खियाँ आ गई हैं। फिलहाल ये 2-3 बटन जो रह गए ऑन कर देता हूँ। बटन मैंने इसीलिए ऑन किया ताकि मुझे गर्मी ना लगे अंदर और हजीरे का हब्स निकलता रहे। बाहर के बटनों का काम मेरा ख़त्म हो चुका है। अब अंदर से मशीन को एक मरतबा झटका मार देता हूँ। हजीरे के बाहर वाला काम तो हमारा ख़त्म हो चुका है। अब आपको हजीरे के अंदर लेकर जाता हूँ। मशीनें और निप्पल हमने सारे उठा दिए ऊपर, क्योंकि अब इनकी हमें ज़रूरत नहीं है। और ऊपर से मशीनें की प्लेटें भी हमने उतार दी हैं, जो कि मैंने आपको पहले दिखाई, उनका भी कोई काम नहीं है। प्लेटें हमारी बिल्कुल खाली हैं। ये मैं आपको चेक करा देता हूँ। इन पाइपों के संदूक हमने खोल दिए हैं, चारों के 4 संदूक खोल दिए। अब इसका कोई काम नहीं है हमारे साथ जब तक इनकी सफाई नहीं होती और चूज़ा नहीं आता। इस खाद की लाइट जल रही है और ये वाली बंद है, इनको चला लेता हूँ पहले। अब मैंने हजीरे की लाइटें भी जला दी हैं सारी की सारी। अब मैं आपको हजीरे के पीछे लेकर जाता हूँ कि वहाँ पर हमारा कौन सा काम बाकी रह चुका है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये चूज़ा बाकी कहाँ से आया है, क्योंकि सारा चूज़ा तो चला गया है और ये चूज़ा क्यों बाकी रह चुका है। असल में बात यह है कि ये चूज़ा जो है ये सारा छोटा है इस वक्त, यानी कि ये जितना भी चूज़ा है इनका तकरीबन आधा किलो भी वज़न नहीं है, जिसकी वजह से वो लेकर नहीं गए। इसीलिए मैंने इन सब को पिंजरे में दाखिल कर दिया है जितने भी थे। इनका हल कुछ भी नहीं हो सकता। अब इसका हल सिर्फ एक ही है, जो चूज़ा एंड पर कम पड़ जाएगा फिर इसको ले जाएंगे। हो सकता है कि कल ही ले जाएं। जितना को चूज़ा ये बचा है इतना ही चूज़ा पीछे बचा है मैक्सिमम। अब मैं आपको पीछे लेकर चलता हूँ और वहाँ से दिखाता हूँ कि कितना चूज़ा उधर बचा है हमारा। कुछ चूज़ा यहाँ पर हमारा बचा है और इतना इतना ही चूज़ा हमारा पीछे बचा है, यानी कि वहाँ कोनों पर। मैं अभी जाता हूँ और वहाँ पर दिखाऊंगा आपको। इन सब चूज़ों का भी वही काम है जो पिछले चूज़े का काम है, यानी कि इनका वज़न नहीं है, जिसकी वजह से ये जा ही नहीं सके। और बाकी सारा चूज़ा जितना भी था वो सारा जा चुका है। यार मैंने बटन ऑन कर दी है, कूलिंग चल गई है। इस तरह तो मेरी कुल्फ़ी जम जाएगी। पहले तो मुझे लगता है कि मैं जाकर ना कूलिंग बंद करके आता हूँ, ये ना हो मेरी कुल्फ़ी जम जाए। इधर से भी पानी आना शुरू हो चुका है और यहाँ से भी पानी आ चुका है। यार कूलिंग वाला बटन तो बंद है, तो फिर कूलिंग कैसे चल रही है?
इसी को बंद कर देते हैं, बाकी इतने बटन बहुत हैं। ये ना फिर मुझे अंदर गर्मी लगे, ऊपर से बो भी अंदर हजीरे में। तो गाइज़ अब मैं पीछे आ चुका हूँ और यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि पीछे के चूज़े की हमारी क्या कंडीशन है और पीछे का कौन सा काम हमारा हो चुका है। पहले तो बात कर लेता हूँ इन सब चूज़ों की। तो मेरे प्यारों, इन सब का भी वही बेचारों का वज़न है जो पिछले चूज़ों का आया है, यानी कि 500 ग्राम भी नहीं आ सका। 500 तो मैंने उस तरह कहा है, लेकिन 500 ग्राम भी इनका वज़न नहीं है। ये सब जितने भी चूज़े हैं ये सारे माजल बन चुके हैं। मुझे उम्मीद है कि कल तक इंशाल्लाह ये भी चले जाएंगे, ये सब जितने भी चूज़े हैं, और फिर हमारा हजीरा सारे का सारा साफ़ हो जाएगा जितना भी है। ठीक हो गया। इसी के साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि कल हमारे हजीरे में क्या काम होगा। ये जितनी भी समद आपको नज़र आ रही है, कल के व्लॉग में ये आपको नज़र नहीं आएगी, क्योंकि ये सारी जमा हो चुकी होगी। कल के व्लॉग में वही सिस्टम होगा हमारा, और ना ही ये चूज़ा होगा। ठीक हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि चौथे नंबर पर हमारा चूज़ा कहाँ पड़ा है। ये हमारे हजीरे के पाइप थे जो कवर कर दिए गए हैं, अब सारे एक साइड पर सारा कुछ लगा दिया गया है। अब ये है हमारा चौथे नंबर पर चूज़ा, यानी कि ये भी चूज़ा बेचारा नहीं जा सका, क्योंकि ये भी माजल बन चुका है। ये भी चूज़ा हमारा नहीं गया, वो भी चूज़ा हमारा नहीं गया, और पीछे जो 2 जगह पर चूज़ा पड़ा हुआ है ये भी नहीं जा सका। इसमें परेशानी वाली कोई बात नहीं है, ये कल तक चला जाएगा। जब कल तक चूज़ा चला जाएगा तो इंशाल्लाह, जब कल चूज़ा कम पट जाएगा तो इंशाल्लाह ये उठा लिया जाएगा सारे का सारा। हजीरे की इंफॉर्मेशन मैंने आप लोगों को दे दी है। अब चलता हूँ बाहर और इंशाल्लाह वहाँ पर गुफ्तगू करते हैं। मुझे लगता है कि मुझे कुछ बटन कम कर देने चाहिए अब, क्योंकि ज़्यादा लाइट और ज़्यादा पंखे चलना फजूल है। असल में ऐसे है, जब मैं बाहर आ रहा था अंदर कुछ काम बाकी रह गया था, जिसकी वजह से मुझे वो करना पड़ा। उसकी वजह से मेरे थोड़े से बाल ख़राब हो गए हैं। बाकी बातें मैं करूँगा बाद में। पहले चलता हूँ, मेरा बैग आ चुका है जो मैंने मंगवाया था। यहाँ पर मक्खियाँ बहुत हैं तो पहले बाहर निकल जाता हूँ, ये ना बाद में मेरे लिए मसला बने। अभी मैं गेट पर इसीलिए जा रहा हूँ क्योंकि मेरा बैग आ चुका है और सामने वो शावल खड़ा है। अभी मैं जाता हूँ तो जूम कर दिखाऊंगा आपको। साथ में अपना बैग भी चेक कर लेता हूँ कि कौन सा वाला आया है। गाइस गाड़ी के पास मैं आ चुका हूँ। अभी मैं बैग की तलाश कर रहा हूँ, बैग मुझे नज़र नहीं आ रहा। बैग रखा किधर है इसने, मुझे ज्ञान से पूछना पड़ेगा। एक दिन आएगा सोनिया, गड्डियाँ ही गड्डियाँ होनी है, गड्डियाँ गड्डियाँ। अंदर जाकर देखता हूँ बैग आया कि नहीं। इन गाड़ियों को छोड़ो, अभी ये बात का मैटर है। जो गाड़ी मैं आपको दिखा रहा हूँ वो देखो भाई। ये गाड़ियाँ जो हैं ये चूज़ा लेकर जाने वाली गाड़ियाँ हैं। इन्हें बोलते हैं लिफ्टर, जिनके ज़रिए चूज़ा आगे पीछे किया जाता है। अभी मैं आपको जिसमें चूज़ा जाता है वो गाड़ी भी दिखा देता हूँ। तो गाइज़ ये वाली हमारी गाड़ी है जिसमें चूज़ा लेकर जाते हैं। तकरीबन इसमें 12 से 13 हज़ार चूज़ा जाता है। जैसे ये आपको खाने नज़र आ रहे हैं ना, इन्हीं में चूज़ा जाता है। डेवो है, डेवो। देखने में छोटी गाड़ी लगती है लेकिन है बहुत बड़ी है ये। अब पॉइंट पर आता हूँ। तो गाइज़ मैं इधर गेट पर आया था लेकिन मेरा बैग नहीं आया। खत्म, बाय बाय, टाटा। खैर छोड़ो, कल तक आ जाएगा। पता तो मैंने किया लेकिन नहीं आया, शायद वो भूल गया होगा। लेकिन आने से पहले उसने मुझे यही कहा था कि भाई बैग आपका आ चुका है। खैर ये चीज़ें तो चलती रहेंगी, इंशाल्लाह आज नहीं तो कल आ ही जाएगा। तो अब चलता हूँ रूम में, जाकर थोड़ा सा फ्रेश हो लेना चाहिए। बात तो सही है। ये ना हो कि ज़्यादा लेट हो जाऊँ। ऊपर से मगरिब का टाइम भी हो रहा है तो नमाज़ पढ़ना भी ज़रूरी है। तो अब फटाफट निकलता हूँ यहाँ से और बाकी की गुफ्तगू रूम में करेंगे जाकर। समझ रहे हो, समझ रहे हो आप? बाकी लाग मैं चंगड़ ही रहा हूँ, मुझे पता है। देखा जाए तो शाम का नज़ारा भी काफ़ी खूबसूरत है। कोई बात नहीं, यादगार के तौर पर रह जाएंगे ये बड़े बड़े हजीरे भी। रूम में जाने से पहले मैं 2-3 बातें और शेयर कर दूँ अपनी आवाम को। एक बात हमेशा याद रखो कि भाई परदेश में आना है तो परदेश में काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। अगर हार्ड ड्रामियाँ करते हो तो वो आपके लिए सही नहीं है। हार्ड ड्रामी करने वाले के लिए बहुत ज़्यादा टेंशनें आती हैं। इसलिए आप कोशिश यही करना कि अगर प्रदेश आए हो तो दिल लगा कर काम करना है आपने। अगर आपने एग्रीमेंट 1 साल का किया है या 2 साल का किया है, वो आपने पूरा करना ही है ताकि आपका रिकॉर्ड अच्छा जाए, ताकि कल को आप अपने मुल्क जाओ भी तो कल को बाहर आ सको। ठीक हो गया। अब चलता हूँ रूम में, ये ना हो ज़्यादा लेट हो जाऊँ। देखने में तो रिहाइश का रास्ता भी कितना साफ़ लगता है लेकिन है तो कचरे से भरा हुआ। मैंने तो भाई अपना रास्ते चेंज कर लिया। मैंने कहा सीढ़ियों से जाना बेहतर है। चाबी किधर रख दी मैंने? मुझे लगता है किचन में होगी चाबी। ओके हो गया।
दोस्तों अब मुझे थोड़ा सा फ्रेश हो लेना चाहिए क्योंकि बिल्कुल ही ज़रा कपड़े मैच नहीं कर रहे मेरे साथ। प्यारी समझ गई। तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा फ्रेश होना ही ज़रूरी है। तो पहले फ्रेश हो लेता हूँ, फिर व्लॉग को एंड करेंगे। 1 hour later. तो गाइज नहाकर मैं आ चुका हूँ, फ्रेश हो चुका हूँ, अब मेरा सारा काम ख़त्म हो चुका है और यहाँ पर मैं अपने व्लॉग को एंड कर रहा हूँ क्योंकि अभी मेरे खाने पीने का भी टाइम है, नमाज का भी टाइम है। बाकी मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम।